मौसम में बदलाव के कारण लोग अक्सर ही सर्दी जुकाम से परेशान रहते हैं। ऐसे में सबसे ज़्यादा फायदेमंद काली मिर्च का सेवन होता है। काली मिर्च के फायदों के बारे में आयुर्वेद में भी बताया गया है। काली मिर्च को किंग ऑफ स्पाइस कहा जाता है। आइए जानते हैं इसके बारे में। काली मिर्च की तासीर गर्म होती है, इसलिए यह मसाला सर्दी जुकाम की समस्या से राहत दिलाने में असरदार होता है। खांसी जुकाम होने पर पानी में 2 काली मिर्च के दाने पीसकर और 2 पत्ते तुलसी के डालकर चाय बनाकर पिएं। काली मिर्च के सेवन से पेट ठीक रहता है और एसिडिटी से आराम मिलता है। काली मिर्च के पाउडर को घी और मिश्री के साथ मिलाकर लेने से बंद गला खुल जाता है।